दोस्तों आप देख रहे हैं तारिक बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। दोस्तों ये फोर्ट्रस के लिए ये आप देख सकते हैं, ये फोर्ट्रस के लिए ये नीचे हो चुकी है, इसे यहाँ खड़ा होना चाहिए, ये इसे यहाँ रुकना चाहिए। ये बहुत नीचे, जब हम इसके ऊपर पैर रखते हैं तो पैर नीचे गिर जाता है। दोस्तों इसे हमने यहाँ खड़ा करना है, ये देख सकते हैं। आपको नई किल्ली डलवाने की कोई ज़रूरत नहीं दोस्तों, हम इससे किल्ली को रिपेयर करेंगे और देसी जुगाड़ से इसे फिट करेंगे। ये किल्ली आप देख सकते हैं, इसे आपने यहाँ ऊपर करना है। इसकी ये पतरी ये मुड़ी हुई है नीचे, ये पतरी नीचे मुड़ी हुई है, इसे आपने इस तरीके से इस तरीके से चोट लगाना है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद ये 10 नंबर काबला है पुराना, कोई भी वेस्ट काबला जो ज़ाया हो चुका है, जिसकी चूड़ियाँ ख़राब हों, उसे आपने इस तरह थोड़ी के ऊपर रख कर ये देखें दोस्तों, ये आगे से ब्रेक हो चुका है, ये देख। इससे आपने ये किल्ली को नीचे करना है और ये काबला आपने यहाँ फिट करना है। ये आप देख सकते हैं, ये काबला आपने यहाँ ब्रेक करना थोड़ी सी इसे, और इस तरीके से आपने इसे बिल्कुल सेंटर में, ये सेंटर की जगह यहाँ आपने ऊपर थोड़ी से चोट लगा है। ये देख, ये किल्ली आप देख सकते हैं कितनी ऊपर होगी दोस्तों। ये देख, ये किल्ली बहुत ज़्यादा ऊपर होगी, पहले बहुत नीचे, अब बहुत ऊपर हो चुकी। आपका पैर नीचे नहीं गिरेगा दोस्तों, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, मजबूत हो चुका है ये काबला भी बाहर नहीं निकलेगा, ये बिल्कुल फिक्स हो चुका है और मजबूत हो चुका है। ये हम आपके सामने ये पाँव रख के आपको दिखाते हैं। ये देख, ये बिल्कुल मजबूत किल्ली हो चुकी है और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।